गाइस और आज हम अनबॉक्सिंग करने लगे हैं एक यूएसबी साउंड अडेप्टर सैम फॉर माय चैनल की, जो कि मैंने अभी ख़रीदा है। ये जो है आपको इजीली शॉप्स में 150 रुपीज़ में मिल जाएगा। ये अगर आपके आपके पास कोई ऐसी डिवाइस है जिसमें कोई साउंड अडेप्टर नहीं लगता है, तो उसमें आप ये डिवाइस लगा सकते हैं। जैसे एक्सबॉक्स सीरीज जो आती हैं, एक्सबॉक्स में जो है साउंड अडेप्टर आपको नहीं मिलते हैं, तो उसमें आप ये जो यूएसबी है ये आप लगा के आप साउंड के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। ये साउंड चैनल है, ये हाईली फ्लेक्सिबल ऑडियो इंटरफेस रखता है। ये डेस्कटॉप के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है, ये नोटबुक सिस्टम के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अंदर जो है Zero 3D साउंड सिमुलेशन सॉफ्टवेयर है। ये जो है आपके स्टीरियो स्पीकर को ईयरफोन्स बना देता है, जो 7.1 चैनल इन्वायरमेंट में काम करते हैं। और इसके लिए कोई आपको ड्राइवर डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको इसको बस प्लग करना है और अपनी प्ले करनी, अपनी इंस्टेंट ऑडियो प्लेबैक, और ये सारी ऑपरेटिंग सिस्टम से कंपैटिबल है। जो इसके फंक्शन फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन उसमें आता है कि ये यूएसबी बस पावर्ड मोड रखता है, जिसमें कोई एक्सटर्नल पावर रिक्वायर नहीं होती है। और इसके अंदर यूएसबी टाइप ए कनेक्टर होता है, स्टीरियो आउटपुट जैक, मोनो माइक्रोफोन इनपुट जैक, यानी ये 3 चीज़ की इसके जैक होते हैं। और फंक्शनल कीज़ जो है उसके अंदर माइक्रोफोन म्यूट की, स्पीकर म्यूट, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन के होते हैं। एलईडी इंडिकेटर्स के माइक्रोफोन म्यूट स्टेटस और एक्टिविटी के होते हैं। इसका Zero 3D जो मैंने पहले आपको बता दिया, वो सिमुलेशन सॉफ्टवेयर है विंडोज एक्सपी और विंडोज विस्टा के लिए इसके अंदर है। और ड्राइवरलेस ही मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अब इसकी सिस्टम रिक्वायरमेंट है कि किसी भी डेस्कटॉप या नोटबुक पीसी के साथ ये यूएसबी पोर्ट जिसमें हो उसके साथ ये काम कर जाता है। और ये विंडोज़ 98 SE से ऑनवर्ड जो है हर से सिस्टम के साथ चल पड़ता है। और इसके अलावा इसके स्टीरियो एक्टिव स्पीकर और स्टीरियो ईयरफोन हैं, जिसमें मोनो माइक्रोफोन भी है। अब यार इसको हम खोल लेते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या फंक्शंस हैं। ये देख लें, ये इसकी यूएसबी पोर्ट, ये यूएसबी पोर्ट जो है आप किसी भी नोटबुक सिस्टम या किसी भी पीसी के अंदर लगाएंगे, और इस जैक के अंदर आप कोई भी ईयरफोन या कोई भी ऐसी चीज़ लगा सकते हैं। तो अभी मैं आपको इसके अंदर कोई भी जैक इंसर्ट करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों कि अभी मैंने एक ईयरफोन जो है वो ले लिया है। ईयरफोन जो है वो मैंने कनेक्ट करना है ऑडियो स्टीरियो उसमें। तो ये जो है इसके ऊपर साइंस बने हुए हैं, एक माइक्रोफोन का और एक ऑडियो स्टीरियो इनपुट का है। तो मैंने ऑडियो स्टीरियो इनपुट में इसको अंदर डाल दिया, तो ये अंदर फिक्स हो गया है। अब इसके अंदर से अगर ये जो पास पोर्ट है ये मैं किसी डेस्कटॉप के अंदर फिट कर दूँ, तो फिर ये जो है चलना स्टार्ट हो जाएगा। अभी फ़िलहाल मेरे पास एक डेस्कटॉप मौजूद नहीं है, तो मैं आपको ये रन करके दिखा नहीं सकता। अगर मैं आपको अगली वीडियोस में ज़रूर करके दिखाऊंगा। तो जी ये जो है इसमें आप अगर ये आप इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका जो है जो स्पीकर पोर्ट है जो होती है कंप्यूटर्स के अंदर, अगर वो ख़राब हो गई है, तो फिर आप इस चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये यूएसबी साउंड अडेप्टर ज़्यादा काम आता है उन लोगों के जो लोग एक्सबॉक्स या प्ले स्टेशन वगैरह इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई शिकायत है या कुछ चाहते हैं कि किसी चीज़ की हम अनबॉक्सिंग करें, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।